अहमदाबाद में क्या ज़बरदस्त बारिश हुई है दोस्तों रात को। देखिए नज़ारा अहमदाबाद की बारिश का। वो जो मैंने देखी। अच्छा वो वाली बिल्डिंग, हाँ वो कौन सी है मालूम है? हाँ, गोदरेज गार्डन सिटी। गार्डन सिटी उधर। हाय फ्रेंड्स, मैं प्रदीप चहल आप लोगों का बहुत स्वागत करता हूं मेरे चैनल चहल ऑफिशियल में। और दोस्तों, आप लोगों ने जैसे ही देखा कि कल रात को अच्छी बारिश हुई है, अहमदाबाद में भी अच्छी बारिश हुई है और आई थिंक काफ़ी इंडिया में हुई है। और अभी भी बादल हैं कम्प्लीटली, आप लोग देख सकते हो आसमान में अगर कुछ थोड़ा बहुत लग रहा हो। पूरे धूप आज हल्की सी सुबह निकली थी लेकिन फिर से बादल लग गए हैं और अभी भी हल्की हल्की बूंदाबांदी आ रही है, थोड़ी थोड़ी बूंदाबांदी आ रही है। और यहाँ छत पे जैसे ये फ्लैट्स वगैरह हैं तो इनकी छत जैसे रहती है जो चाइना वगैरह वाली बोलते हैं कुछ, ये जो टाइल्स वगैरह यूज़ करते हैं, तो इनसे अभी आंखें बंद ही हो जाती है। अगर गूगल्स नहीं लगाएं तो फिर अजीब सा लगे, आंखें बंद हो जाती है, चमका लगता है। और दोस्तों ये आप लोग देख सकते हो कि ये मैं पानी डालता हूँ, ये देखिए ये जो बर्ड्स हैं ये पानी पीते थे कितनी मस्ती कर रहे हैं यहाँ पर। ये देखिए ये इसके अंदर पानी में घुसते हैं, पानी पीते हैं, मस्ती करते हैं। तो ये डेली मैं पानी इनके लिए रखता हूँ यहाँ पर। और दोस्तों लॉकडाउन है जैसा कि आप सभी जानते हैं, तो हमें घर से बाहर बिल्कुल नहीं निकलना है। हमें अपने आप को बचाना है, अपने परिवार को बचाना, अपने देश को बचाना है। एक यही हमारे पास ऑप्शन है, क्योंकि कोरोना वायरस का कोई इलाज नहीं है। सिर्फ एक इलाज है कि जस्ट स्टे एट होम, सेव योर सेल्फ, कीप सेफ्टी और टेक ऑल प्रिकॉशंस। यही हमारे पास एक ऑप्शन है। सफाई रखें, अपना ध्यान रखें और घर पर रहें। और बारिश फिर से आई है, मौसम भी काफ़ी अच्छा है, सुहावना मौसम है। अभी भी बूंदाबांदी आ रही है तो थोड़ा सा लग रहा है ठंडा ठंडा मौसम और हो रहा है। आप लोग भी यही दुआ करूँगा आप सभी से, यही एक उम्मीद करूँगा कि आप लोग भी घर पे रहोगे, आराम से रहोगे और मज़ा कीजिए दोस्तों। घर से बाहर बिल्कुल नहीं निकलना है, ठीक है। ये मैं अपनी आप लोगों को छत का व्यू दिखा रहा हूँ। चलिए मैं उधर से थोड़ा सा और व्यू दिखाता हूँ आप लोगों को कि लॉकडाउन में कैसा थोड़ा बाहर का नज़ारा है। आप लोग देख सकते हो पीछे कोई मतलब पीछे सामने जैसे वो रोड वगैरह भी हैं तो कुछ खास व्हीकल वगैरह नहीं चल रहे हैं। मतलब लॉकडाउन है, रियल में लॉकडाउन है। कोई लोग घर से बाहर नहीं आ रहा है, सब के सब अपने घर पे बैठे हैं, आराम से खाना खा रहे हैं। और ये देखिए मेरे बेबी, अब मेरे बेबी से मिलाता हूँ आप लोगों को। पीकू क्या कर रहे हो यहाँ पे? क्या हुआ? देखो पापा वीडियो। बारिश में नहाना है, बारिश में नहाना। एक्चुअली अभी रात को थोड़ा लेट हो ही जाते हैं अहमदाबाद में, जैसे सिटी में क्या लोग लेट हो ही जाते हैं, हम लोग भी आदत पड़ गई है तो लेट ही सोना होता है। तो सुबह फिर ये लेट उठता है। मैं तो सुबह जल्दी उठ लेता हूँ लेकिन बच्चा है थोड़ा लेट ही उठता है। तो चलिए दोस्तों, ये एक ऐसे ही वीडियो मैंने थोड़ा सा बनाया था। और आप लोग घर पे रहना, साबुन से हाथ धोते रहना, साफ़ सफाई का ध्यान रखना। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, कुछ अच्छे वीडियो, अच्छा अपडेट भी आप लोगों को लेके आऊँगा। और एक पॉइंट और मैं बता दूं दोस्तों, एक्चुअली अभी क्या मोटेरा स्टेडियम का काफ़ी लोग कमेंट्स करते हैं कि मोटेरा स्टेडियम भाई वीडियो चाहिए, मोटेरा स्टेडियम की वीडियो चाहिए। लेकिन अभी मोटेरा स्टेडियम की मैं वीडियो नहीं ला सकता, कोरोना वायरस की वजह से लॉकडाउन कर रखा है तो आप सभी जानते हैं। तो इसलिए मोटेरा स्टेडियम में नहीं जाना है, हमें घर से ही रह करके अपने काम करने हैं, घर पे ही रहना है, सेफ रखना है खुद को भी दोस्त। और हाँ, बस जैसे ही आगे हो जाएगा काम तो मोटेरा स्टेडियम भी जाएंगे, उसकी वीडियोज़ भी लेके आएंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, बाय बाय। और यहाँ मेरी सोसाइटी से मोटेरा स्टेडियम दिखाई देता है, वो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। चलिए अभी देख बैक कैमरे से अच्छे से जूम करके दिखाता हूँ। ये उधर पीछे की साइड में है, यहाँ से तो अच्छे से नहीं दिखेगा लेकिन दूसरे कैमरे से दिखाऊंगा तो कुछ नज़र आ जाएगा थोड़ा बहुत। तो चलिए वो दिखाता हूँ अब। तो ये देखिए दोस्तों, सामने मोटेरा स्टेडियम नज़र आ रहा है। आई थिंक आप लोगों को नज़र भी आ रहा होगा, समझ में भी आ रहा है कि हाँ वो मोटेरा स्टेडियम ही है। उसकी छत वगैरह जो वाइट वाइट नज़र आ रही है
तो ये करीब अगर मैं कैलकुलेशन करूँ तो किलोमीटर शायद 4-5 किलोमीटर की रेंज तो हो जाती होगी आई थिंक। फिर भी मैं चेक करके बता दूंगा कितना पड़ जाता है यहाँ से। तो 4-5 किलोमीटर की डिस्टेंस तो है ये। तो ये देखिए दोस्तों मोटेरा स्टेडियम। और लॉकडाउन है पूरी सिटी के अंदर, कोई लोग घर से बाहर नहीं घूम रहे हैं। चलिए बेटा आ रहा हूँ मैं। तो दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, कमेंट्स करना और कुछ अपने कमेंट्स भी बता देना। और अपने आप का ध्यान रखना, स्वस्थ रहना, खुश रहना, अपने परिवार का ध्यान रखना। हैंड वॉश चैलेंज है, अपने हाथ वगैरह धोते रहना। कोरोना वायरस को हमें जड़ से ख़त्म करना है, अपने हिंदुस्तान से मिटाना है। और सिर्फ एक रास्ता है कि हमें अपने घर पर रहना है, बाहर बिल्कुल नहीं निकलना है। तो चलिए दोस्तों बाय बाय, टेक केयर, एन्जॉय योर लाइफ। घर पे परिवार के साथ एंजॉय कीजिए। बाय बाय।